एक्रा पॉपी की, इनके साउंड के बेस वाले साउंड होते हैं। बेसिकली ये बेस वाला नहीं होता, ये सिर्फ सादी सिंपल आवाज होती है। ये कैफे रेसर का मुकम्मल सामान आ गया है। फुल मेटल के अंदर है, काफी वजन है। ये हैंडल के ऊपर लगती है। 750 रुपए का फुल मेटल के अंदर। चेक कर जी, ये मीटर ग्लोविंग इस वक्त जी कैफे रेसर के फुल मेटल के अंदर मिरर। नवाशी जैसे चोरों से ना बचने के लिए लोग के लिए भी आपके आई लो फ्लैश व्हाइट कलर। ठीक, अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। और सबसे पहले दोस्तों को अपना नाम तय। जी, मेरा नाम है फ़खर हफीज़। ठीक है, पाक जनाब ऑटो हमारी शॉप का नाम है। ज्वेलरी सेंटर में मखदूम चैम्बर के साथ अली गली है। सबसे पहले दोस्तों को इनके बारे में बताएं जरा। जी, ये कैफे रेसर जरूरी नहीं कि कैफे रेसर हो, ये हर तकरीबन हर बाइक को लग जाती है। वैसे लोग इसको YBR या बड़ी बाइक के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ये है एक्रा पॉपी की, इनके साउंड के बेस वाले साउंड होते हैं। सबसे पहले इसका रेट बताना चाहिए। इसका रेट आपको मिलेगा 6500। और ये भी 6500, ये भी 6500, ये 3500 की मिलेगी, ये 5000 की मिलेगी आपको। ये देखो, ठीक है, कमाल डिजाइन पड़े हैं जी। जो 70 के लोग लगाते हैं वो ये वाली है, ये मुकम्मल है। ये देखिए, ये पाक चाइना की है। इसका क्या रेट है? इसका रेट आपको मिलेगा 3000 रुपया। 3000 जी। ये 70 की मशीन गन है, मल्टी मशीन गन। ठीक है, एग्जॉस्ट इसकी आवाज नहीं होती, ये बेस वाला, ये सिंपल साउंड होता है इसका। देखने में से लगता है कि ये बेस वाला, लेकिन ये बेसिकली ये बेस वाला नहीं होता, ये सिर्फ सादी सिंपल आवाज होती है। ये देखिए, फ्लैशिंग को मोटरसाइकिल को लगाने के लिए। इसकी क्या प्राइस है दोस्तों को बताइए? इसकी आपको प्राइस मिलेगी 5500। 5500 जी। ये देखो जी, ये कैफे रेसर का मुकम्मल सामान आ गया है। चेक करें जी। सबसे पहले दोस्तों को दिखाते हैं ये बेजन, ये हाफ गेट लीवर है। ठीक है, मुकम्मल मेटल में। ठीक है, इसकी प्राइस आपको मिलेगी 300। ये बता दें। ठीक है, ये कैफे की बैकलाइट है, इसकी प्राइस आपको मिलेगी 550। ठीक है, ये सिंगल मीटर भी है हमारे पास, डबल मीटर भी है। अगर कस्टमर की डिमांड होती है कि सिंगल लगाना है तो ये 900 का है, अगर डबल लगाना है वैसे ये ज़्यादा अच्छा लगता है। ठीक है, इसका रेट इस वक्त चल रहा है 2200। ठीक है। अच्छा, ये इसके अंदर ये जो है इसकी सुई ये चलती है? जी जी, रेड कलर की लाइट वाला मीटर होता है। ये चला के चेक करो। ये चेक कर जी, ये मीटर ग्लोविंग इस वक्त ये चल रहा है। ये मीटर ये आगे भैया, ये बैक फुटर्स है। ठीक है, फुल मेटल के अंदर जी। ये आपको मिलेंगे 450। ठीक है, ये फुटबॉल रबड़ होते हैं। ठीक है, ये आपको मिलेंगे 250। ये हेडलाइट है मेटल में मुकम्मल। आज हम आप दोस्तों को सिर्फ कैफे रेसर का सामान दिखा रहे हैं टोटली। ये इसके क्या है? आपको मिलेगी 1100 रुपए की। ठीक है, और ये कैफे के इशारे हैं। ठीक है, ये अगर आप 2 लेंगे तो 200 रुपये, अगर 4 लेंगे तो 400 रुपये। ठीक है, ये कैफे कान है, ये इसके साथ लगते हैं, कान पत्नी के साथ। ठीक हो गया, ये 250 रुपए के हैं। ये साइड स्टैंड है। ठीक है, ये सिर्फ 70 को लगता है साइड स्टैंड। ये सिर्फ 70 को लगता है। कमाल का डिजाइन है, फुल मेटल के अंदर, काफी वजनी है जी। ये आपको मिलेगा 1100 रुपये का। 1100 रुपए। उसके बाद ये आगे जी कैफे रेसर के फुल मेटल के अंदर मिरर। जी, ये बेजन, ये ग्रिप में लगेंगे, साइड ग्रिप जो होती है ना, ग्रिप के अंदर फिट होंगे। ठीक है, ये ऐसे मुड़ जाता है। ठीक हो गया, मुकम्मल मेटल में है ये। अच्छा, ये आपको मिलेंगे 1000 के 2। ठीक हो गया, ये एल्की लोग होता है। ठीक है, पाक चाइना। जी जी, ठीक हो गया। ये देखें, ये एंटी थीफ लोग हैं। एंटी थीफ यानी कि नवाशिफ से बचने के लिए, नवाशिफ जैसे चोरों से ना बचने के लिए लोग हैं। ये ठीक है, फुल मेटल के अंदर लोग बना दिए। बिल्कुल ऐसा ही है। हमारे नवाशिफ तोड़ भी नहीं सकता इसको, तोड़ ही नहीं सकता। हाँ जी। इसकी प्राइस बता दे। ये आपको मिल जाएगा 600 का। ठीक है, ये नवाज शरीफ लाग है फुल मेटल के अंदर 600 रुपए का। अच्छा, वो जो सामने वो रेड कलर की जिसमें इंडिकेटर चल रहा है, ये कितने की लाई? ये आपको मिल जाएगी 3500 की। और साथ हो गया, इसमें 2 कलर है, येलो व्हाइट। ठीक है, ये बोस बीम है। ठीक हो गया, इसमें इंडिकेटर्स भी हैं आपके, आई लो फ्लैश व्हाइट कलर। ठीक है, ये आपको मिल जाएगी 2200 की। ये स्कल बीम है। ठीक है, ये भी इंडिकेटर समेत होती है, ये आपको मिल जाएगी 2200 की। डॉल्फिन आ गई आगे, ये डॉल्फिन बीम है 1500 रुपए जी। ठीक, ये देखिए जी, ये आ गया 7125 के लिए आ गया। गर्मियां आ रही हैं तो गर्मियों के लिए खास तोहफा, ये इंजन को ठंडा रखने के लिए। ये जिधर से हम ऑयल डालते हैं ये उस जगह पे लगता है। ये इसका पाइप है, मुकम्मल फिटिंग है साथ। ये सिलेंडर की शक्ल में बना हुआ है, पीछे ये लगा होता है, काफी खूबसूरत लगता है पीछे लगा हुआ। ये देखो, ये चेक करें, ये आप दोस्तों को पाइप साथ लगा के चेक करवाते हैं। ये देखिए जी, ये लगा होता है इंजन के टापे के अंदर, जिधर ढक्कन लगा होता है ये उधर लगता है। और ये पीछे सीट के नीचे अटैच होता है, जहाँ पे सीट कैरियर का
नट बोल्ट होता है ये उधर लगा हुआ होता है। ये देखिए, इसकी प्राइस बता दे क्या है? जी भैया ये हमारे बड़े प्यारे भाइयों को मिल जाएगा 750 का। 750 रुपए का फुल मेटल के अंदर। आगे आगे चार्जिंग वाली फ्लैश लाइट, या मोटरसाइकिल की जो मर्जी जगह पे लगा सकते हैं, टैंकी पे, मीटर पे, जो मर्जी जगह पे। ये क्या प्राइस है इसकी? जी ये हमारे प्यारे भाई को मिल जाएगी 250 रुपए की। 250 रुपए की। आगे ये सलेंसर आप देख सकते हैं, काफी ज्यादा वैरायटी लगी हुई है इधर। ठीक है, सामने कैफे रेसर का मुकम्मल सामान है, हेडलाइट वगैरह, इंडिकेटर की मुकम्मल वैरायटी है, आप दोस्त देख सकते हैं। ये आगे आगे मोनो मेटल। ये एक का रेट बता दे दोस्तों। अगर ये पैकेट में एक हो बेशक दो, हम आपको भाइयों को 200 का पैकेट दे देंगे। 200 रुपए का एक पैकेट। एक दफा आप दोस्तों को मुकम्मल वैरायटी दिखाते हैं। ये सामने डिजिटल मीटर पड़े हुए हैं कैफे रेसर के, सिंगल मीटर, कैफे रेसर की बैकलाइट। और ये आ गया डिजिटल मीटर कैफे रेसर का, ये 125 वगैरह के लिए। उसके बाद ये कीचेन की आ जाती है मुकम्मल वैरायटी फुल मेटल के अंदर। ये देखिए जी, फुल मेटल के अंदर आ गई है, काफी ज्यादा वजनी है। 550 रुपए इसकी प्राइस है, 100 के ऊपर लगती है। मुकम्मल इसकी फिटिंग है, ये 7 हल्की भी दी गई है इसके साथ फिटिंग करने के लिए। ये देखिए बिल्कुल न्यू पीस मिलेगा आपको, डब्बा पैक। ये देखिए टोटली फुल मेटल के अंदर है, काफी वजनी है। आगे आगे 125 की मल्टी शेड टायर में लगाने वाली तारें, ये एक व्हील की होती है। ये एक व्हील की 1250 रुपए का पैकेट मिलेगा आपको, इसमें एक व्हील की होती है। तो शॉर्ट का मुकम्मल ड्रेस आपको नीचे स्क्रीन पर चलता हुआ मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।